Excuse me. Is that allowed? एनीथिंग इज अलाउड। इंटरनेट पे तो सब अलाउड है। It's वैसे भी नॉर्मल चीजें हैं। दिखार मारना तो नॉर्मल चीज है। पता नहीं लोग इतना इसको सीरियसली क्यों लेते हैं। गैस, दिकार, एसिडिटी नॉर्मल चीजें हर बंदे को होती है। अपनी कंट्री में पता नहीं क्यों इतना सीरियसली लेते हैं। बिकॉज यू आर अ सेक्स सिंबल।